हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने वाले हैं पेपर बोट। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि कैसे बनाते हैं इसे। देखिए, सबसे पहले हमें एक पेपर लेना है, उसे 20 से फोल्ड करना है और फिर देखिए इस तरीके से, और फिर इसे इधर से फोल्ड करना है और इधर से, और नीचे का पार्ट लेके ऊपर फोल्ड करना है, और इसी तरीके से पीछे से भी करना है हमें। फिर ये कुछ कैप टाइप का तैयार हो जाएगा। फिर हमें बीच से हाथ डाल के इसमें ऐसे इस तरीके से फोल्ड करना है इसे। फिर नीचे के पार्ट को उठाना है और हमें ऊपर कर देना है। फिर इसी तरीके से पीछे भी करना है। फिर हमें एक और जो पॉकेट सी बन जाएगी, उसमें भी हाथ डाल के उसी तरीके से करना है। फिर से वैसा ही करना है जैसे हमने पहले करा था। ऊपर का पार्ट उठा के ऊपर करना है, और फिर हमारी बोट बिल्कुल तैयार हो रही है। तो देखिए, इसे प्रेस करना है और फिर इसे खोलकर फिर से प्रेस कर देना है। हमारी बोट बिल्कुल तैयार है। थैंक यू।